إن شاء الله إن شاء الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ان شاء الله we will have today the 33 session of our sealed nectar الرهيق المختوم biography of our noble prophet Muhammad صلى الله عليه وسلم. And can you all, I want to ask a question here immediately if you can answer, just to know our consciousness, right? All of you unmute yourself please. All of you. Rahmat Suraya and Samina Khan, unmute yourself, all of you. Can any one of you immediately tell me which New Year are we celebrating? Immediately, without 1442. Mashallah. Mabruk, mabruk. Because yeah. This is the question I've been asking since morning to understand like how much are we conscious, and many of us, subhanallah, barakallah feekum, you guys know it. Many of us don't even know which year we are into. We are so much of a Gregorian calendar follower that we are unaware. So I just pray that may Allah usher us all into the new Hijri year 1442 with peace and happiness and abundance in Arab. And may Allah bless the Ummah with the unity and strength and guidance and keep each one of us under His protection. Amin Ya Rab. And may Allah improve the situation of the entire world. And may He give us more ilm and more hidayah and tawfiq to follow what we are learning. Because just learning and keeping it to ourselves as an information is not going to help. So inshallah, hoping that we put into implementation, and may Allah make us successful in this dunya and in akhirah, and accept us while we are engaged in a good deed. We have a husnul khatima, Ya Rab. So just making those deeds. Ameen, Ya Rab. For the new year. And may Allah make us more pious, more better Muslim and human beings. Ameen, Ya Rab. And even our generation and offsprings to come. Even our children and all our loved ones, Ya Rab. And may Allah protect them. Ameen, Ameen. Ameen. Okay, day before, where did we stop? हमने कहाँ पर खत्म किया था कि काब बिन अल अशरफ जो है उसकी किलिंग हो गई थी, और अब हम आगे बढ़ते हैं नए नए इन्वेशन, नए नए एक्सपीडिशन, और क्या प्लानिंग चल रही है बिटवीन द डिफरेंट पार्टीज ऑफ मुशरिक एंड यहूद एंड द मक्कंस एंड द मुस्लिम्स. ओके, the situation reached an unbearable stage and could no longer be tolerated. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gathered his companions and asked, who will kill Ka'b bin al-Ashraf? He has spoken evil about Allah azza wa jal and his messenger sallallahu alaihi wasallam. Muhammad bin Maslama, Abbad bin Bishr al-Harith bin Aus, Abu Abs bin Jabir and Abu Nailah, that is Salkan bin Salama, who was Ka'b's foster brother, volunteered for this job. यानी अभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे इंक्वायर कर रहे हैं कि कौन है जो काब बिन अल अशरफ का कत्ल करेगा. क्यों? क्योंकि उसने जो है अल्लाह अज़्ज़ा वजल के बारे में गलत बात कलिमत वो किए हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अगेंस्ट में बोला है. और क्योंकि सम पीपल हु आर इंटू टू मच ऑफ क्रिएटिंग फितना, यानी वो लोग जो माशरे में बहुत सारी मुश्किलें और मिसअंडरस्टैंडिंग्स और गफलत और परेशानी क्रिएट करते हैं, तो उन लोगों के लिए जरूरी है कि इस टाइप के लोगों को सोसाइटी से एलिमिनेट कर दिया जाए, इन लोगों को निकाल दिया जाए. अब होता यह है कि अगर आप इनको सिर्फ जिला वतन कर दो या आप उनको कहीं से बाहर कर दो, उतना काफी नहीं. वो इस टाइप के गंदे लोग होते हैं कि वो जहां जाएंगे वो अपनी गंदगी को फैलाते जाएंगे. मसलन वो इस टाइप के कैंसर सेल्स हैं या इस टाइप के वायरसेस हैं कि वो जिधर भी जाएंगे वो इन्फेक्ट करेंगे. उनका होना बहुत खतरनाक साबित होता है, इसीलिए उनको एग्जीक्यूट करने का ही एक एक वन सोल्यूशन रिमेन होता है कि भाई इनको जो है जड़ से काट दिया जाए, क्योंकि ये जहां भी जाएंगे वहां पर इन्फेक्शन फैलाएंगे और कहीं ना कहीं जाके वो आपको अफेक्ट करेगा. इसीलिए काब बिन अल अशरफ के लिए भी किलिंग की प्लानिंग चल रही थी, क्योंकि वो जहां कहीं भी जाएगा वो फितना फैलाएगा. सो इसके लिए कौन लोगों ने वॉलंटियर किया? जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तो किन लोगों ने वॉलंटियर किया? उनमें से थे मोहम्मद बिन मसलमा, अब्बाद बिन बिशर, अल हारिस बिन औस, अबू अब्स बिन जाबर, अबू नैला, और एक और एक थे सलका बिन सलमा. अब ये सलकान बिन सलमा जो थे वो काब के जो है काब बिन अल अशरफ के फॉस्टर ब्रदर थे. ठीक है,
तो इन लोगों ने अग्री किया वॉलंटियर करने के लिए. मोहम्मद बिन मसलमा सेड, मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, डू यू विश दैट आई शुड किल हिम? ही सेड यस. ही सेड परमिट मी टू स्पीक टू हिम इन अ वे आई सी फिट. ही सेड स्पीक टू हिम हाउएवर यू लाइक. सो मोहम्मद बिन मसलमा केम टू काब एंड सेड टू हिम, दिस मैन दैट इज प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैज डिसाइडेड टू कलेक्ट चैरिटी फ्रॉम अस एंड दिस हैज प्लेस्ड अस इन ग्रेट हार्डशिप. व्हेन ही हर्ड दिस, काब सेड, बाय अल्लाह अज़्ज़ व जल, यू विल बी प्लेस्ड इन इवन मोर ट्रबल्स बाय हिम. मोहम्मद बिन मसलमा सेड, There is no doubt in this. However, since we have become his followers, we do not wish to abandon him until we see what turns his affairs will take. I want you to give me a loan. He said, what will you mortgage? Muhammad answered, what do you want? The immortal and heartless Jew demanded women and children as articles of security against the debt. Muhammad said, should we pledge our woman while you are the most handsome of the Arabs and our son, who may be abused by statements that he was... pledged for 2 wasaq, measurement unit of weight of dates. अब ये जो है ना, मोहम्मद बिन मसलमा जो है वो राजी हुआ volunteer, as a volunteer, कि वो जाके काब बिन अल अशरफ को जो है किल करेगा. लेकिन फिर उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क्या उसका कत्ल करना है. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हाँ जी उसका कत्ल करना है. फिर मोहम्मद बिन मसलमा ने पूछा कि क्या मुझे इजाजत है कि मैं उसके साथ कुछ कन्वर्जेशन, कुछ बातचीत करूँ. तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आप जिस तरीके से जो बातचीत करना चाहते हैं आप करें. अब मोहम्मद बिन मसलमा काब के पास पहुंचा, फिर उसको आके कहता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे कहा है कि चैरिटी कलेक्ट करो. और फिर वो कह रहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम पर जो है बहुत सारी मुसीबतें और मुश्किलें हम पर डाली हैं. अभी ये उसका प्लान है, वी विल सी व्हाई इज ही डूइंग दैट. ओके, तो ये उसका प्लान है मोहम्मद बिन मसलमा का. तो उसने इसको कहा काब बिन अल अशरफ को कि ऐसे ऐसे हमारे ऊपर मुश्किलात डाली हैं. तो वो काब बिन अल अशरफ कह रहा है कि अभी तो ये शुरुआत है, आगे आगे ये आप लोगों को और मुश्किलात में डाल सकते हैं. तो उन्होंने कहा, मोहम्मद बिन मसलमा ने इससे कहा काब बिन अशरफ से कि क्या आप मुझे कुछ लोन देंगे. ओके, तो काब बिन अल अशरफ कहता है आप जमानत के तौर पर क्या रखेंगे. तो उसने पूछा आप कि क्या आपको चाहिए एज अ जमानत. तो ये काब बिन अल अशरफ कहता है कि अपनी औरतों को और अपने बच्चों को हमारे पास जमानत के तौर पे रखो. तो अभी मोहम्मद बिन अल मसलमा कहता है कि तुम इतने हैंडसम, इतने रिच हो और तुम्हारे हवाले हम अपने, यानी तुम्हारे लिए जमानत हम अपनी औरतें और बच्चे रखें, ऐसा नहीं होगा कि तुम उनको अब्यूज करोगे. फिर alright. Should we pledge our woman while you are the most handsome of the Arabs and our son who may be abused by statements that he was pledged for 2 wasaq measurement unit of weight of dates. However, we can pledge to you our weapons. वो कहते हैं कि हम ये जो वासक उनका मेजरमेंट यूनिट है, कहते हैं इसके प्लेज के बदले हम तुम्हारे को अपने हथियार नहीं डाल दें. यानी लोग जो है हमारी बदनामी करेंगे ना कि देखो ये लोगों ने इतनी छोटी चीज के लिए अपनी औरतें और अपने बच्चों को जो है वो जमानत पर डाल दी. तो कहते हैं इसके बदले ऐसा नहीं है कि हम अपनी जो हमारे औजार हैं क्या हम वो औजार एज अ जमानत रखें. तो काब जो है वो मान गया. एट अनदर टाइम सलकान बिन सलमा अबू नैला वेंट टू सी काब फॉर द सेम पर्पस and the same exchange took place except that Abu Naila would bring him some companions. The plan was successful and provided for the presence of both men and weapons in the night of the 14th of Rabiul Awal. In the 3rd after Hijri, the group gave their salutation to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and set out in the name of Allah azza wa jal to implement their carefully drawn plan. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam stayed behind praying for them and supplicating Allah azza wa jal to make them successful. Ab jab ye मोहम्मद बिन मसलमा ने ये सारे उसके साथ डिस्कशन की, कुछ टाइम के बाद जो है सलकन बिन सलमा जो अबू नैला था वो भी काब के पास जाके इसी तरीके की बात की कि भाई मुझे कुछ चीजों की जरूरत है या पैसों की जरूरत है या कोई माल की जरूरत है, आप मुझे वो उधारी दें, लोन दें और फिर हम आपके लिए जमानत देंगे. तो वो लोग जो है ना वो स्ट्राइक कर रहे थे कि कुछ ऐसी डील हो उसके साथ, हमारा ऐसा मामला चले कि हम जो है ना ये डील के बहाने उसको एक जगह पर बुला सकें और बुला के फिर घेरे में लेके उसको मारे. तो ये पार्ट ऑफ प्लान था. तो पहले जो है मोहम्मद बिन मसलमा गए और उसके बाद फिर सलकन बिन सलमा गए. ठीक है, तो वो लोगों ने इस तरीके की प्लानिंग बनाई कि हमें जाकर इसको घेरे में लेना है. ठीक है, अब ये जो है 14th रबीउल अव्वल, 14 रबीउल अव्वल को 3rd आफ्टर हिजरी में ये इसकी तारीख मौजूद है कि इस दौरान इस वक्त पे ये हादसा हुआ था. और ये लोग जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फिर उन्होंने सलाम ली और निकले अपने मिशन के लिए. और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे से उनके लिए दुआएं कर रहे थे कि अल्लाह ताला इनको इनके मकसद में कामयाब करे.
The man went to him at night and called upon him. He came down, although his wife warned him not to meet them, saying, I hear a sound, voice which sounds like the voice of a murder. He replied, it is only Muhammad bin Maslama and my foster brother Abu Nayla. When a gentleman is called at night, even if he is to be pierced with the spear, he should respond to the call. अभी ये जो अपना काब बिन अल अशरफ था, ये रात को इसके पास पहुंचे मोहम्मद बिन मसलमा और अबू नैला. अबू नैला जो उसका मुबला फॉस्टर ब्रदर था, भाई था, तो रात को उन लोगों ने उसको आवाज दी, बुलाया. तो वो जब निकलने लगा तो उसकी बीवी ने कहा कि मुझे ऐसा अंदेशा हो रहा है कि ये कोई मर्डर वाली वॉइस है, यानी कत्ल होने वाला है, उस तरीके की आवाज आ रही है. तो फिर मोहम्मद बिन मसलमा ने उसको तसल्ली दी कि फिक्र नहीं करो, ये रात को अगर कोई आपको बुलाता है तो आपको उसको जवाब देना चाहिए, हो सकता है वो जरूरतमंद हो. और अबू नैला तो बोले, मेरा मुंह भुला भाई है, कोई मुश्किल नहीं है. When he comes down, I will extend my hand towards his head to smell it, and when I hold him, you should perform your job. अब इन लोगों की प्लानिंग चल रही है, अबू नैला और मोहम्मद, मोहम्मद बिन मसलमा की. वो कहता है, मैं उसको अपना हाथ दूंगा, और जब उसका सर, यानी इनकी जो एक और एक वे ऑफ ग्रीटिंग होती है ना, फोरहेड पे कभी किस करते हैं अरब्स की, जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की ग्रीटिंग्स होती है, तो कहते हैं मैं उसे हैंडशेक करूंगा, और जब उसका हेड के पास में जाऊंगा तो तुम अपना काम कर लेना जो कि उसको कत्ल करने वाला है. सो व्हेन ही केम डाउन, दे टॉक टुगेदर फॉर अबाउट एन आवर. दे इनवाइटेड हिम टू गो आउट एंड स्पेंड सम नाइस टाइम अंडर द मूनलाइट. ऑन द वे आउट अबू नैला रिमार्क, आई स्मेल द नाइसेस्ट परफ्यूम फ्रॉम यू. अभी उसने कहा कि एक घंटे के लिए उन लोगों की इधर उधर की बातचीत चलती रही, फिर उसने, अबू नैला ने कहा उसको कि चलो हम बाहर चलते हैं और मूनलाइट के अंदर वॉक लेते हैं. फिर उसने एक कमेंट मारा कि तुम्हारे, बोलते मुझे बहुत अच्छी फ्रेग्रेंस आ रही है तुम्हारी तरफ से. एक सेकेंड, हाँ फिर कहता है कि मुझे बहुत अच्छी सी फ्रेग्रेंस आ रही है, मे बी तुम जो है वो, यानी वो क्या कहते हैं उसको, यू हैव अप्लाइड अ परफ्यूम जिसको मैं स्मेल करना चाहता हूँ, ताकि वो उसके पास आए, करीब आए, उसका सर लेकर. दैट इज बिकॉज आई हैव बीन विद माई मिस्ट्रेस हु इज इन द मोस्ट, हु इज द मोस्ट सेंटेड ऑफ द वुमेन ऑफ अरबिया. अबू नैला देन सेड, अलाउ मी टू स्मेल द सेंट ऑफ योर हेड. ही सेड, यू मे. सो ही कॉट हिम एंड स्मेल्ट. Then he again asked, allow me to do so once again. This time he held his head and said to his companion, do your job. So they killed him. तो ये जब उसने कहा कि मुझे बहुत अच्छी फ्रेग्रेंस आ रही है, अबू नैला ने, तो मोहम्मद बिन मसलमा कहता है कि हाँ, मैं मेरी, यानी मेरी जो बेगम है उसके साथ था, और वो जो है सबसे ज्यादा बहुत अच्छी स्मेल करती है, यानी पूरे अरब में. शी इज द वन हु uses best perfumes, yani that's what he meant. And then फिर वो उसके करीब आया एक बार, उसने फिर उसको स्मेल किया, फिर दोबारा से उसने कहा कि मुझे अलाउ मी कि मैं दोबारा से अच्छे से इसकी फ्रेग्रेंस ले सकूं. इस बार उसने उसके सर को पकड़ा और फिर अपने कंपेनियन को कहा कि अपना काम करो, डू योर जॉब, और फिर उन्होंने उसका कत्ल कर दिया. काब बिन अल अशरफ का कत्ल हो गया. फिर The men, after fulfilling their mission, came back to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al Haris bin Aus, who was among them, was mistakenly wounded by the swords of his men and was bleeding profusely. अब ये गहमा गहमी के अंदर ना, Al Haris bin Aus जो उन्हीं के ही साथी थे, उनको चोट लग गई थी एक तलवार से, एक आदमी के उनके ही ग्रुप में से, इसके वजह से उनकी बहुत ज्यादा ब्लीडिंग हो रही थी. And they shouted, "Allahu Akbar, Allah is the greatest." Upon reaching Baqi al Gharqad, which the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam heard and realized that they had killed the enemy of Allah azza wa jal. क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कर रहे थे पीछे से, और उनका वेट कर रहे थे कि इनका जो प्लान है उसमें उनको कामयाबी मिले. जैसे ही उधर पहुंचे, उधर जाके पहुंचते ही उन्होंने चिल्लाना शुरू किया. जगह का नाम था बकी अल गरकद. उधर से उन लोगों ने जोरों जोरों में खुशी में अल्लाहु अकबर चिल्लाना शुरू किया. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानों में ये कलिमात पड़े और उनको समझ आ गया कि अल्हम्दुलिल्लाह हम कामयाब हो गए. When he saw them, he said, "Cheerful faces are yours." In reply, they said, "As well as yours, Messenger of Allah Azza wa Jal." They handed to him the head of the tyrant, and he mentioned Allah's praises for their success. He then applied his saliva on the wound of Al Haris, and it was immediately healed. अभी ये वाले incident में एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का one of the miracles. आपको पता है बहुत सारे miracles हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की life में. In fact, इंशाल्लाह अगर हमारा chance रहा या one of the sessions, हम लोग वो miracles भी इंशाल्लाह discuss करेंगे. मेरे पास पूरी collection है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की miracles की. तो इंशाल्लाह one of you should remind. Mind me after we complete this कि हम लोग वो miracles भी एक बार go through करेंगे, तो हमें एक register हो जाएगा हमारे दिमाग में भी इंशाल्लाह. So one of the miracles happened, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ कि जैसे ही वो अल्लाह अकबर करके अंदर आए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको greet किया और कहा, आपके जो चेहरे हैं
खुशी से माशाल्लाह दमक रहे हैं, और फिर उनको रिस्पॉन्ड किए ये सहाबाज ने कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी भी यानी जो फेस है मुबारक वो भी ग्लो कर रहा है विद हैप्पीनेस एंड विद चीयरफुलनेस। फिर उन्होंने इसका काब बिन अल अशरफ के सर को उनके पास उनको पेश किया, एंड नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की हमद सना की और अपनी ये जीत के लिए खुशी जाहिर की। और फिर उन्होंने देखा कि जो ये अल हारिस बिन औस की जो ब्लीडिंग चल रही थी उसके ऊपर उन्होंने अपना सलाइवा लुआब लगाया, उससे उसकी ब्लीडिंग बिल्कुल बंद हो गई, एंड सुभान अल्लाह बिइज़्निल्लाह अल्लाह के इज़्ज़त से वो उनको इमीडिएटली शिफा मिल गई। सो दिस इज आल्सो वन ऑफ द मिरेकल्स ऑफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। व्हेन द ज्यूज़ केम टू लर्न द डेथ ऑफ देयर टायरेंट काब बिन अल अशरफ दे बिकेम स्कैर्ड एंड पैनिक ग्रिप्ड लाइक स्टोन हार्टेड। अब आप देखें कि ये सिर्फ एक एक्टिविटी नहीं थी, ऑफकोर्स एक बहुत बड़ा दीन इस्लाम का दुश्मन जो था, जो बहुत बड़ा फितना था, जो बहुत बड़ी एक मुश्किल बन सकता था इस्लामिक सोसाइटी के लिए, उसके कत्ल से जो एक डोमिनो चेन इफेक्ट हुआ वो क्या हुआ कि जो दूसरे इस तरीके के इरादा रखने वाले यहूद थे उनके दिलों में जो है बहुत ज्यादा खौफ तारी हो गया, और उनके जो इरादे होंगे कि हम बहुत कुछ कर सकते हैं आगे या हम इस टाइप का फितना फैलाएंगे और हम ये करेंगे हम वो करेंगे, उस पे एक रोक लग गई कि एक स्टेप एक एग्जाम्पल से वो जो सारे फ्यूचर के फितना थे सुभान अल्लाह उसके ऊपर भी पूरी की पूरी रोक लग गई। They realized that from now on the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam would not hesitate in using force when kind words and good admonition would fail. They remained silent and resigned and faked adherence to the covenants. Abhi unhe pata chal gaya tha ki Nabi sallallahu alaihi wasallam powerful ho gaye hain itne zyada subhanallah, aur ab wo us attitude ke bhi ho gaye hain ki jahan par soft aur kind words काम नहीं करेगा वहां पर जोर और जबर काम करेगा। यानी आप देखें जिस तरीके का इंसान होगा उसी तरीके का उसके साथ अप्रोच होगा, कोई जो बात से माने उसे बात से, जो कोई लात से माने उसे लात से। दिस डिपेंड्स ऑन द अदर पार्टी हाउ गुड दे आर एंड हाउ वाइज दे आर, कि अगर वो बात से समझ जाते हैं तो ठीक है, नहीं समझते तो वो कत्ल के लिए तैयार रहे। लेकिन अब जो है किसी ने भी अगर इनका अकद और कोवेनेंट नहीं माना तो उसको कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे। यानी अब आप देखें दिस इज द बैलेंस दैट आई ऑलवेज मेंशन, कि हमें अच्छी तरह मालूम होना चाहिए कि हमें कहां नरमी और कहां गर्मी दिखानी है। वी कैन नॉट से कि हर जगह पे आप नरम रहो या हर जगह पे आप गर्म रहो, आपको बैलेंस करना है, सामने पार्टी को देखकर आपको बैलेंस करना है। और एज अ मदर आई एम श्योर आई कैन रिलेट दिस टू यू ऑल, अगर हमारे सुभान अल्लाह तीन चार बच्चे हैं, मुख्तलिफ बच्चे हैं, उनकी अलग अलग नेचर है, एक बच्चा जो है उसको एक बात आप प्यार से बोल दें तो वो मान जाता है, एक बच्चा है जिसको आप 100 बार प्यार से बोले वो नहीं मानता, लेकिन उसके ऊपर जरा सा आप गर्मी दिखाते हो तो वो झट से मानता है। अब ये जरूरी नहीं है कि जो बच्चा प्यार से मानता है उसके ऊपर आप बरसें, और ये भी जरूरी नहीं है कि जो बच्चा गर्मी से मानता है उसके आप बरसों लगे रहे प्यार से बोलना। एज अ मदर एज अ वाइज मदर ये आपके हाथ में है कि आप देखें जो बच्चा जिस लैंग्वेज को समझता है उस लैंग्वेज से उससे बात करके या उससे मामला करके आप अपने टारगेट्स अचीव कर सकती हैं। तो दिस काइंड ऑफ हिकमत इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एंड आप जो है जब आपको अंदाजा लग जाए कि कौन किस लैंग्वेज को इंटरप्रेट करता है तो आप उसको सही तरीके से इस्तेमाल करें। डोंट गेट मी रॉन्ग, मैंने आपको अगर गर्मी की बात की है तो आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट अब्यूजिंग, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट अननेसेसरी थ्रैशिंग, ओके। मैं ये नहीं कह रही कि आप गाली गलौज करें, गर्मी का मतलब है सख्ती, सख्त कलेमात और एक तरफ वेरी काइंड कलेमात, ठीक है। तो आप जो है जहां पर सख्त होना है वहां सख्त हो, जहां पर नरम होना है वहां नरम हो, लेकिन आप जो है वो जगल करेंगी, एक स्टैंडर्ड मोनोटोनस सबके लिए एक दवा नहीं चलेगी। इट विल वेरी फ्रॉम पर्सन टू पर्सन, इट विल वेरी फ्रॉम चाइल्ड टू चाइल्ड, इट विल वेरी फ्रॉम सिचुएशन टू सिचुएशन। सिमिलरली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां पर नरम होना चाहिए वहां नरम और रहम दिल होते, जहां पर सख्त होना चाहिए वहां पर सख्त होते, एंड दैट इज हाउ ही यूज्ड टू मैनेज द अफेयर्स। Now the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was free to focus on foreign affairs and the external dangers that were once again coming from Makkah. Ab ye jo internal mamla tha na, jaise ki yahood ka munafiq ka aur jo kafir the within the hudood of Medina, unke upar to rok lag gayi. Kyun? Kyunki unhone dekh liya ki within Medina agar kisi ka kuch is tarike ka mamla hota hai to uske sath kya suluk hoga, uska anjaam kya hoga. Ab Nabi sallallahu alaihi wasallam bahar mutawajjih hue, ab wo external foreign affairs ke upar focus karne lage. क्योंकि जब तक आपके घर के अंदर के मामला सॉल्व नहीं होते आप बाहर नजर नहीं डाल सकते। तो अभी फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह ये एक स्ट्रॉन्ग स्टेप से ये हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिमाग पे जो बोझा था विद इन मदीना वो हट गया था और अब वो बिगर पिक्चर बाहर की तरफ फोकस कर रहे थे।
द इन्वेजन ऑफ बुहरान ड्यूरिंग द मंथ ऑफ रबी उथानी द थर्ड ऑफ आफ्टर हिजरी द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेड अ कैंपेन व्हिच कंप्राइज्ड ऑफ 300 वॉरियर्स टू बुहरान इन द एरिया ऑफ अल फुरू He stayed there until the month of Jumad al-Ula in the third after Hijri. No fighting took place during this campaign. अभी एक जगह जिसका नाम बुहरान था, ये रबीउ थानी जो है, उस वक्त उस टाइम का किस्सा है, जो कि तीसरी हिजरी में हुआ. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कैंपेन लीड किया, जिसमें 300 वॉरियर्स चले थे उनके साथ बुहरान में, और उस एरिया का नाम था अल फुरू. वो वहां पर एक मंथ रुके जुमाद अल-उला तक, और फिर कोई झगड़ा या कोई वॉर या कोई भी किस्सा वहां पर नहीं हुआ. एक महीना वहां रुक के वापस आ गए वो. जैद बिन हारिसा रदियल्लाहु अन्हु लीड्स अ कैंपेन ऑन द ट्रेड राउट्स ऑफ कुरैश. अभी जैद बिन हारिसा रदियल्लाहु अन्हु वो भी एक कैंपेन लेकर जा रहे हैं, बट कहां पर? जहां पर ये कुरैश के ट्रेड रूट्स थे, यानी जहां से उनका काफिला, तिजारती काफिला चलता था, तो ये एक कैंपेन उधर लेकर जा रहे हैं अभी. This was the most successful campaign prior to the Battle of Uhud. It took place in the month of Jumada Thani in the third year of after Hijri. As summer approached, it was the time for the Meccan trade caravans to leave for Syria. The people of Quraysh, whose lives depended mainly on the trade economy consisting of summer caravans to Syria and winter caravans to Abyssinia, were now at a loss as to what route they should follow in order to avoid the back-breaking military strikes that the Muslims might successfully inflict on the Mushrik. अब आपको पता है, हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था, जब मक्कन पीरियड हम पढ़ रहे थे, कि मक्कन का मेन काम जो होता था, जो तिजारत होती थी, वो किस तरीके से बटी हुई थी, कि समर में ये जाते थे सीरिया और विंटर में ये जाते थे इब्नेसिनिया इथोपिया. अब इनके जो ट्रैवलिंग के जो रास्ते हैं, वो मदीना से गुजरते हुए जाते हैं. अब इनके ऊपर बहुत बड़ा चैलेंज था. क्या चैलेंज था? कि इनके जो कैरवन्स यहाँ से गुजरेंगे, समर है, लाजमी इनको सीरिया में जाके अपनी तिजारत करनी है, तो वो जब मक्कन एरिया में से गुजरेंगे, तो ऑफकोर्स मुस्लिम्स उनको इंटरसेप्ट करेंगे, तो वो अपने मालों को, अपनी जान को, अपने सामान को, अपने लोगों को कैसे बचाएंगे? ये उनके लिए बहुत बड़ा चैलेंज था. और उन्हें पता था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी जो है डे इन एंड डे आउट सुभान अल्लाह पावरफुल हो रहे हैं, और उनके प्लान्स जो है माशाल्लाह सक्सेसफुल हो रहे हैं. जिस तरीके से वो अपनी मूवमेंट्स कर रहे हैं, उन्हें 100% श्योर था कि हम अब अगर ट्रेड के लिए निकलते हैं, तो हम अंडर अटैक हैं, और हमारी जानों को, हमारे माल को खतरा है. They convened a meeting to discuss the ways of escaping the economic blockade. They decided to take the caravans along the trade routes that crosses through Najd into Iraq. Furad bin Hayyan was appointed as a guide for the caravan, and Safwan bin Umayyah was chosen to lead the caravan along the new route. News of the meeting became known through Nuaym bin Masud al-Ashjiyah. While he was under the influence of wine, and he traveled fast to Medina by way of Sulayth bin An-Numan, who related to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam the plan of the Meccans. Abhi inhone kya kiya, Quraysh ne, in logo ne ek meeting bulayi. Unhone kaha hame meeting bulani padegi ye decide karne ke liye ki hum is musibat se kaise ek acha ilaaj dhoonde. Ab unhone socha ki hum log Madine ke through nahi ja sakte, hame ek dusra rasta nikalna padega. To एक उनकी जो रूट थी वो नजद इराक की तरफ से जाती थी. तो फुरैद बिन हयान ने कहा कि मैं गाइड बनूंगा. ही बिकेम द गाइड जो कि कारवान को लीड करेगा, काफिले को लीड करेगा. और सफवान बिन उमैया जो था वो एज अ लीडर ऑफ द कारवान डिसाइड हुआ. ओके, उन दोनों को, यानी सफवान बिन उमैया लीडर होगा वो काफिले का, और फुरैद बिन हयान गाइड बनेगा वो काफिले का. अब इनकी मीटिंग जो है नुएम बिन मसूद जो है उसने ऑर्गेनाइज की थी. और नुएम बिन मसूद जो था वो वाइन के, यानी वो थोड़ा शराब के नशे में था. अब मदीने तक ये न्यूज कैसी गई? सुलैद बिन अनुमान के थ्रू. ओके, और उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्कन्स के प्लान के बारे में इमीडिएटली बता दिया. आपको पता है, मैंने आपको बताया था कि हर जगह पे, हर जमात में कुछ खबरी होते हैं. वो स्पाइस जो है वो इंफॉर्मेशन यहाँ वहां से लेते हैं और फिर अपनी अपनी जगहों पर पहुंचाते हैं. अब ये इतनी बड़ी मीटिंग इनकी इम्पोर्टेंट थी, और इतना इम्पोर्टेंट डिसीजन था ये, क्योंकि इनका जो ट्रेड और इनकी जो तिजारती और जो इकोनॉमी है वो इस तिजारती काफले के ऊपर डिपेंड करती है. तो ऐसा तो नहीं है कि ये लोग अपना ये बिजनेस बंद कर देंगे, बिकॉज उन्हें भुखमरी नहीं चाहिए. ऑफकोर्स द प्लेस हैज टू रन एंड इट डिपेंड्स ऑन दिस इकोनॉमिक एक्टिविटीज. तो वो क्या करते थे, उन्होंने कहा ठीक है, अगर ये सोल्यूशन नहीं है हमारे पास कि हम मदीने के थ्रू जा सकें, वो रूट्स ले सकें, हम एक ऑल्टरनेटिव राउट्स निकालते हैं. उन्होंने इराक नजद के थ्रू निकाला.
अब वो निकाला, उन्होंने मीटिंग की, प्लानिंग की, सारा कुछ किया। अब उसी बीच उसी जमात के अंदर सुलैद बिन नुमान मौजूद थे, जो इमीडिएटली जाके उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरा प्लान के बारे में बता दिया। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, उन्होंने इमीडिएटली 100 हॉर्समैन को कलेक्ट किया, 100 घोड़सवार को कलेक्ट किया, और लीडरशिप किसके हाथ में दी, जैद बिन हारिसा अल कल्बी रदियल्लाहु अन्हु को कहा कि तुम दौड़ो इमीडिएटली 100 ये घोड़सवार को लेकर पहुंचो और कारवान को पकड़ो। विच दे कॉट अप विद देम एट अ प्लेस कॉल्ड अल करदा। अल्हम्दुलिल्लाह ये जैसे ही ये लोग पहुंचे, जैद बिन हारिसा अल कल्बी रदियल्लाहु अन्हु 100 घोड़सवार के साथ पहुंचे एक जगह में जिसका नाम था अल करदा, और उन्होंने वो कारवान को पकड़ लिया। अब उन्होंने क्या किया, मुशरिक को एकदम सरप्राइज के साथ कैच कर लिया, क्योंकि अब उनको नहीं, उनको अंदाजा बिल्कुल नहीं था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये खबर पहुंचेगी और इस तरीके से उनको पकड़ा जाएगा, तो वो लोग एकदम शॉक्ड हो गए। अब इन्होंने उसके गाइड को पकड़ा और फिर दूसरे दो मैन को पकड़ा, और सफवान एंड हिज गार्ड फ्लेड विदाउट शोइंग एनी रेजिस्टेंस, यानी जो उनका लीडर था ना वो भाग गया, वो भाग खड़ा हुआ, और जो गाइड था उसको पकड़ लिया गया, जो कौन था, फुरैद बिन हैनियान, और सफवान बिन उमैया और उसके साथ दो आदमी जो थे वो लोग भाग खड़े हुए। कारवा वाज कैरिंग सिल्वर एंड मर्चेंडाइज हुज वैल्यू रीच्ड 100,000 दिरहम्स। द बूटी वाज डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग द मुस्लिम वॉरियर्स एंड आफ्टर 1/5 हैड बीन सेट असाइड फॉर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फुरार बिन हयान एम्ब्रेस्ड इस्लाम आउट ऑफ हिज ओन फ्री विल। अब उस कारवान के अंदर क्या माल था, माल कितना था, सिल्वर था और कुछ मर्चेंडाइज थे, कुछ कपड़े थे, उनके उसकी वैल्यू कितनी थी, उसकी वैल्यू कितनी थी, 100,000 दिरहम्स, 100,000 दिरहम्स, जो कि अच्छा ह्यूज अमाउंट है। अभी वो जो माल गनीमत उनको मिला, जो बूटी मिली, उन्होंने मुस्लिम वॉरियर्स में बांट दिया, और 1/5 हिस्सा जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए रख दिया गया। अब फुरात बिन हयान जो था, जो कि गाइड था, उसने इस्लाम कबूल किया अपनी मर्जी से, विद फ्री विल, कोई फोर्स नहीं, कोई जबरदस्ती नहीं, कोई जबर नहीं, उसने दीन इस्लाम कबूल किया, अल्हम्दुलिल्लाह। एज अ रिजल्ट ऑफ दिस इंसिडेंट द मुस्लिम्स आर एबल टू थ्वार्ट द कुरैशियस प्लान टू फाइंड एन अल्टरनेट ट्रेड रूट। अब आप देखें इस मिशन पे या इस कामयाबी से क्या असर हुआ, मक्कंस जो है उन्होंने समझ लिया कि अब अगर हम ये रास्ता ना लें, दूसरा रास्ता लें, कोई तीसरा रास्ता लें, इनके पास खबर पहुंचनी है और इन्होंने हमें लूटना है और हमारी हार होनी है और इनकी जीत होनी है, यानी अब उनके जहन में आ गया कि देयर इज नो एस्केप। The economic siege applied to Mecca was strengthened and resulted in a great impact on their trade economy. The people of Mecca became anxious and concerned about their livelihood, which was now at stake, and had no hope whatsoever for any possible resumption of commercial life or redemption of their former prestige at the socio-political level. Ab inka jo hai na kaam kaaj kyunki thap ho gaya, inki mali halat jo hai wo bigadti ja rahi thi, kyunki unhe pata tha ki ab wo kahan lekar jayenge karwa, jahan se jayenge wahan pe nabi sallallahu alaihi wasallam ki jo काफला है और जो ट्रूप्स है वो उनको रोकेंगे और उनके काफले को लूटेंगे, और अब हमारे पास कोई काम धंधे का कोई भी जरिया नहीं पहुंचा। तो उनकी जो एक इमेज थी, सोशल पॉलिटिकल इमेज थी, एक प्रेस्टीज थी, वो बुरी तरह से उसको धक्का पड़ गया। However, two alternatives existed for the Meccans to adopt, giving up all forms of pride and arrogance and reconcile with the new state and establish peace with the Muslims, or launch a decisive overpowering war with the aim of crushing the military force of Medina. Ab unke paas aakhir mein do raaste bache hain, kaun se, ek ke wo apna ghamand aur takabbur ko hata kar inke saath sulah kar le, न्यू स्टेट ऑफ इस्लाम के साथ सुलह कर लें, ये एक एक तरीका कार। दूसरा कि वो ऐसा प्लान करके जंग की तैयारी करें और उनको अटैक करें, और ऐसे अटैक करें कि उनको नेस्तो नाबूद करने की ताकत रखें, यानी वेल प्लान डिसाइसिव वेल स्ट्रक्चर्ड मिलिट्री अटैक जो मदीना की फोर्सेस पे करें। It was apparent through the process of events that the Quraysh had opted for the second alternative. हम सब जानते हैं घमंड और तकब्बुर में जो डूबे होते हैं वो कभी सुलह की बात नहीं करेंगे, कहते हैं हम मिट जाएंगे लेकिन अपनी गर्दनों को नीचे नहीं करेंगे, ठीक है। तो डेफिनेटली उन्होंने अपना सेकेंड ऑल्टरनेटिव के हम जंग करेंगे वाला ऑल्टरनेटिव को फॉलो करने की कोशिश की। लाउड क्राइज वर बीइंग हर्ड एवरीवेयर इन मक्का व्हिच डिमांडेड द इमीडिएट रिवेंज एंड अ क्विक रिटेलिएटरी एक्शन। These movements which occurred on all levels constituted the direct preliminaries to the battle of Uhud. Yani is tarike ki jo cheekho chillaat aur jo kaifiyat unki chal rahi thi Makkans ki, ye ultimately kidhar le ja rahi thi, jang-e Uhud ki taraf lekar ja rahi thi. Ab battle of Uhud,
हम आते हैं वन ऑफ द मोस्ट क्रूशियल एंड इम्पोर्टेंट बैटल, जंगे ओहद. द डिफीट एट बदर वॉज अ ह्यूमिलिएशन विच द प्राइड ऑफ द कुरैश कुड नॉट लीव अनअवेंज्ड. Revenge was therefore the catchword for all Makkah. The Makkans even forbade lamenting over their debt from Badr or the ransom of those who were taken as captives, so that the Muslims do not realize the degree of sadness and feeling of tragedy that they were experiencing. Ab jange Badr mein inki karari haar hui thi aur inke log mare gaye the aur inke log jo hain wo bandi bana diye gaye the. Abhi tak ke wo zakhm bhare nahi the aur unke andar badle ki aag itni zyada bhadak rahi thi ki wo apna मौका ढूंढ रहे थे कि कब हम जो हैं मुस्लिम्स पर अटैक करें. इन द वेक ऑफ बदर द कुरैश केम टू अ कॉमन अग्रीमेंट एंड बिगन फ्रेश प्रिपरेशंस टू लॉन्च एन अटैक अगेंस्ट द मुस्लिम्स, रिस्टोरिंग देयर वुंडेड रेपुटेशन एंड प्राइड. द मुशरिक्स हु आर मोस्ट एंथुसियास्टिक इन गोइंग टू बैटल विद इकरमा बिन अबी जहल, सफवा बिन उमैया, अबू सुफियान बिन हर्ब एंड अब्दुल्ला बिन अबी रबिया, दे वर डिटरमाइंड टू क्रश द इस्लामिक कम्युनिटी वंस एंड फॉर ऑल. कुरैश जो है वो अब बिल्कुल तैयारी में है कि अपनी जो इनकी अना को और इनकी रेपुटेशन को जो धक्का पहुंचाए, अब मौका आ रहा है कि हम उसके ऊपर मरहम लगाएं. तो मुशरिक जो थे वो बहुत ज्यादा एक्साइटेड थे कि हमें अब तो लड़ना है इनके साथ. और उनके ग्रुप में कौन थे जो बहुत ज्यादा एंथुजियास्टिक थे, बहुत ज्यादा जोश और खरोश में मौजूद थे? वो थे इकरमा बिन अबी जहल, सफवान बिन उमैया, अबू सुफियान बिन हर्ब, अब्दुल्ला बिन अबी रबिया. ये बिल्कुल तैयारी में थे. ये चंद लीडर्स हैं कुरैश के जो कि वेट कर रहे थे कि हम वंस एंड फॉर ऑल मुसलमान पे अटैक करें और उनको क्रश करें. They also sent envoys to all the neighboring tribes to make common pact against the new rising faith, which resulted in the enlistment of support of anyone who wanted to fight against the Muslims from amongst the tribe of Kinana, the people of Tihama, and the people living in the suburbs. जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, जो हमने पिछले किस्सों में पढ़ा था कि जंग की मिलिट्री की जो एक स्ट्रैटेजी होती है वो ये होती है कि वो आसपास से जो उनके लोग हैं, डिफरेंट डिफरेंट ट्राइब्स, डिफरेंट डिफरेंट कुंबे, डिफरेंट डिफरेंट कबीले, उनको वो अप्रोच करते हैं कि आप किसकी किसका साथ देना चाहते हैं, आप हमारे तरफ हो या उनके तरफ हो. अगर आप हमारे तरफ हो तो हमारे साथ हाथ मिला लो, और जब आप हाथ मिलाओगे तो क्या होता है, ये ज्वाइंट फोर्स करने से इनकी तादाद बढ़ती है, इनकी ताकत बढ़ती है. उसी तरीके से कुरैश ने अपने आसपास के कबीलों और कुंबों को कनेक्ट करने की कोशिश की, जिसमें से ट्राइब ऑफ किनाना को उन्होंने अप्रोच किया, उसके बाद तिहामा को अप्रोच किया, और जितने भी छोटे मोटे आपस के इलाके जो थे उसमें लोगों को अप्रोच करना शुरू किया. इट वॉज ऑल्सो डिसाइडेड दैट द प्रॉफिट्स ऑफ द कैरावन विच हैज एस्केप्ड कैप्चर फ्रॉम द मुस्लिम्स while headed by Abu Sufyan, which amounted to 1,000 camels and 50,000 dinars, would be devoted for providing equipment to the army. अब उन्होंने ऑफकोर्स किसी भी जंग या किसी भी एक्सपीडिशन या किसी भी इन्वेजन के लिए माल की जरूरत होती है, तो इन्होंने क्या किया, एक जो उनका कारवां था जो एस्केप किया था, जिसको अबू सुफियान लीड कर रहा था, उसके अंदर कितने थे, 1,000 कैमल्स थे और 50,000 दिनार थे, इतनी वैल्यू थी उस कारवां में के सामान और माल की. तो इन लोगों ने डिसाइड किया कि ये जो माल है ना, 1,000 कैमल और 50,000 दिनार, इसको हम यूज करेंगे ताकि हम अपने जो हमें चीजें लगनी है, जो औजार लगने हैं, जो इक्विपमेंट्स लगने हैं, जो एक्सपेंसेस होने हैं, उसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाएगा. इट वॉज अबाउट दिस दैट अल्लाह अज़्ज़ा वजल रिवील्ड. इस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही आई और कुरानिक रेफरेंस सूरा नंबर 8 वर्स नंबर 36 जो है वो नाजिल हुई. वेरिली दोज़ हु डिसबिलीव स्पेंड देयर वेल्थ टू हिंडर मैन फ्रॉम द पाथ ऑफ अल्लाह अज़्ज़ा वजल, एंड सो विल दे कंटिन्यू टू स्पेंड इट, बट इन द एंड इट विल बिकम एन एंगिश फॉर देम, देन दे विल बी ओवरकम. यानी ये जो अपना माल यूज कर रहे हैं मुस्लिमों के अगेंस्ट, ये सोचकर कि भाई हम लोग सही चीज कर रहे हैं, ये अपना माल कहाँ यूज कर रहे हैं, उन लोगों के अगेंस्ट यूज कर रहे हैं जो अल्लाह की राह पे चल रहे हैं, तो कोई मुश्किल नहीं, करने दो इनको. आखिर में जो है वो किसकी जीत होगी, ऑफकोर्स मुसलमान की होगी. They also devised other ways of recruiting people, which included the hiring of poets to persuade the tribes into fighting the Muslims. Safwan bin Umayyah convinced the poet Abu Azza to work in this context in return for riches after the war or support for his daughters if he was to be killed. Incidentally, this poet mara tha nahi baad ashradagi ka bas baad ashradagi ka na kal nahi main okay bas yaad ki lad inshallah baat chhi. They also devised other ways of recruiting people, which included the hiring of poets to persuade the tribes into fighting the Muslim. Safwan bin Umayyah convinced the poet Abu Azza to work in his context in return for riches after the war or support for his daughters. If he was to be killed, incidentally, this poet was a prisoner of war at the Battle of Badr, and the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was gracious enough
to release him without a ransom, provided that he would not engage in any fight against him. अभी एक और एक जगह यानी of course माल तो मिल गया, but आपको लोग चाहिए होते हैं. You need people to form the army. तो वो भी आपको collect करना होता है. यानी headcount ज़्यादा होने चाहिए, औजार होने चाहिए, जानवर होने चाहिए, जैसे camels and horses and all that. और उसके बाद support system from all the corners. तो अब इन्होंने क्या किया? इन्होंने बोले कि अगर हमें आर्मी नहीं, आर्मी वाले आदमी कम पड़ जाते हैं, सोल्जर्स कम पड़ जाते हैं, तो हम जो पोएट्स हैं ना उनको भी रिक्रूट करेंगे. एंड अक्सर ऐसा होता है वॉर की हालत में ना, कभी ऐसी सिचुएशन आती है, वी हैव सीन इट इन द हिस्ट्री, मेनी प्लेसेस वी हैव सीन, कि जब जंगे ऐलान होता है ना, तब उनको अपनी तादाद बढ़ाने के लिए कई बार आर्मी जो है वो इंक्रीज करनी पड़ती है. तो वो लोग जो है सिविलियंस को भी लेते हैं, वो लोग हर आदमी को लेते हैं, छोटे बड़े जो टीनेजर लड़के हैं उनको भी भर्ती करते हैं, क्योंकि उन्हें अपनी तादाद बढ़ानी है. और ये मौका है जहां आपको अपनी अपनी कंट्री की प्रोटेक्शन करनी है, तो डेफिनेटली एवरीबडी विल कम फॉरवर्ड. इनफैक्ट हिस्ट्री में वी हैव सीन सर्टेन वुमेन ऑल्सो हैव पार्टिसिपेटेड. तो जब जरूरत पड़ती है इस टाइप की तो सारों को ही लिया जाता है, सारों से काम लिया जाता है. उसी तरीके से यहाँ पर पोएट्स जो हैं उनको भी फाइटिंग के लिए पर्सुएड किया गया. सफान बिन उमैया ने कन्विंस द पोएट अबू अज़्ज़ा टू वर्क इन दिस कॉन्टेक्स्ट. अभी सफान बिन उमैया ने किसको राजी किया? एक जो शायर पोएट था अबू अज़्ज़ा को, कि वो जो है उसके जो उसके उसके पास बहुत माल था तो वो सपोर्ट करेगा इस वॉर को. और फिर उसके बाद जो ये पोएट एक प्रिजनर ऑफ वॉर बना हुआ था जंगे बदर के बाद, तो उसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिना कुछ रैंसम के रिलीज कर दिया था. लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कंडीशन रखी थी कि ये मुस्लिम्स के अगेंस्ट में नहीं लड़ेगा. ठीक है, तो इस तरीके से वो अपनी तादाद को बढ़ा रहे थे कि अगर जो उनकी लैंड में मौजूद है पोएट्स उसको ले रहे हैं, अगर कोई प्रिजनर ऑफ वॉर है तो उसको एक्सचेंज में ले रहे हैं. यानी देवर ट्राइंग टू गैदर पीपल, देवर ट्राइंग टू गैदर मनी, देवर ट्राइंग टू गैदर जो भी उनके पास सपोर्ट मिल सकता है, जहां से भी कहीं से भी वो अपने कलेक्ट करने में लगे हुए थे. इट वॉज अबू सुफियान हु हार्बर्ड द मोस्ट एनिमिटी अगेंस्ट मुस्लिम्स बिकॉज ऑफ हिज लॉसेस इन द अस-सविक कैंपेन एंड द कुरैशियस लॉस बाय द स्क्वाड ऑफ ज़ैद बिन हारिस रदियल्लाहु अन्हु. अबू सुफियान के दिल में बहुत ज्यादा नफरत और दुश्मनी पनप रही थी, क्योंकि आपको याद है अस-सविक कैंपेन जो हुआ था जिसमें वो लोगों ने वो बार्ली का जो सविक बोल्स मिले थे उनको, वी हैड डिस्कस्ड इट डे बिफोर, तो उस कैंपेन में भी उनका लॉस हुआ था. उसके बाद जो ज़ैद बिन हारिसा की स्क्वाड आई थी उन्होंने भी काफी नुकसान पहुंचाया हुआ था. तो यानी ही हैड बैक टू बैक इंसिडेंट्स जहां पर उन्हें बहुत ज्यादा माली नुकसान हुआ था. इस वजह से उसके अंदर इतनी ज्यादा नफरत और जलन और गुस्सा था कि वो वेट कर रहा था कि मैं कब अटैक करूं. द प्रेपरेशन ऑफ द कुरैश आर्मी In the light of the successive failures, the Quraysh increased their preparation for a decisive battle with the Muslims. At the turn of the year, all preparations were complete. The Makkans decided to have their women accompany them as a source of inspiration to fight valiantly. Ab continuous Quraysh ki haar ho rahi thi, theek hai? To Quraysh jo hai, wo ek bilkul plan karke ye battle jo hai organize kar rahe the. Pure saal bhar inki preparation chal rahi thi, yani. मक्कन्स ने इस बार डिसाइड किया कि वो अपनी औरतों को भी साथ में लेकर जाएंगे, क्योंकि वो औरतें जो है वो उनको इंस्पायर करेंगी, उनका ख्याल रखेंगी, और उनको होता है ना औरतें क्या करती हैं, पानी और नर्सिंग वगैरह करती हैं, थोड़ा हिम्मत देती हैं. तो उन्होंने डिसाइड किया कि हम जो इस बार अपनी औरतों को भी लेकर जाएंगे. अ ग्रुप ऑफ 3000 वेल आर्म्ड सोल्जर्स मार्च टुवर्ड्स मदीना. 3000 की आर्मी पूरी तरह से तैयारी में मदीने की तरफ निकली. इंक्लूडेड इन दिस वर 700 सोल्जर्स विद कोट्स ऑफ आर्मर एंड 200 well mounted cavalry with 3000 camels and 15 women. अब इनके अंदर क्या क्या तकसीम हुई थी? 700 जो थे सोल्जर वो पूरी तरह से आम थे, यानी उनके पूरे जो उनके जो कपड़े होते हैं ना जो मेटल्स के, और पूरे टोपी मेटल की और इसकी पूरी तैयारी से जो वो निकलते हैं, जो बिल्कुल परफेक्टली ड्रेस्ड होते हैं, तो वो आर्मर्ड सोल्जर्स कितने थे? वो 700 थे. उसके बाद 200 जो थे वो घुड़सवार थे. उसके बाद 3000 जो थे वो कैमल्स थे, ठीक है, और 15 औरतें. इस तरीके से इनकी ये तादाद थी. देयर ओवरऑल लीडर वॉज अबू सुफियान बिन हर्ब. इनका जो मेन लीडर था वो कौन? कमांडर इन चीफ था अबू सुफियान बिन हर्ब. द कैवलरी वॉज अंडर द लीडरशिप ऑफ खालिद बिन अल वलीद. मजे की बात है, खालिद बिन अल वलीद इस जंगे उहद में मुस्लिम्स के अगेंस्ट में थे. यानी इवेंचुअली सुभान अल्लाह वो मुस्लिम हुए, इस्लाम उन्होंने कबूल किया, और फिर बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया उन्होंने, लेकिन इस वक्त वो दुश्मनी साइड पे थे. हु वॉज असिस्टेड बाई इकरामा बिन अबू जहल एंड बनी
अब्दुद्दार हु वर इंटरेस्टेड विद द स्टैंडर्ड, यानी अबू सुफियान लीड कर रहा है और उसके अंडर लीडिंग में कौन है, खालिद बिन अल वलीद है, जिनके असिस्टेंट कौन है, इकरिमा बिन अबू जहल और बनी अब्दुद्दार जिनके हाथ में यानी फ्लैगशिप थी. द मोबिलाइजेशन ऑफ द मक्कन आर्मी. After the completion of the preparations, the Makkan army began its journey towards Medina. All deep-seated hatred enveloped the whole process, forewarning of a bitter and bloody fighting. ये सारी तैयारी हो गई, ये सारे आदमी अपने अपनी जगह पे अपनी अपनी positions ले लिए, अब ये चल पड़े हैं मदीने के तरफ. अंदर अपने दिलों में नफरतों को बिल्कुल उजागर करते हुए, बहुत ज्यादा अपने अंदर गुस्सा जो है उन्होंने दबाया हुआ है और वो बिल्कुल रेडी है कि कोई अपनी जानों को निछावर करने के लिए रेडी है, लेकिन बस अब मरना है और मारना है, उस तरीके का एटीट्यूड लेकर वो चल रहे थे. द प्लान्स ऑफ द एनिमी आर रिलेटेड टू द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. अल अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब मेंटेन्ड अ क्लोजली वॉच ऑन द मिलिट्री मूवमेंट्स एंड प्रिपरेशंस फॉर वॉर, व्हिच वाज रिलेड इन एन अर्जेंट मैसेज टू द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिसीव्ड द मैसेज व्हाइल ही वाज इन कुबा मस्जिद, व्हिच वाज रेड टू हिम बाय उबै बिन काब. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam asked him to keep the contents of the letter secret for the time being. He hurried back to Medina and convened a special meeting with the helpers and immigrants, seeking consultation from them as the course of events that should be taken. Abbas bin Abdul Muttalib jo hai wo Makkah ke upar nazar rakhe hue the. Unhone unki movement, unki preparation, sab cheez ke bare mein information hasil ki. Immediately unhone Nabi sallallahu alaihi wasallam ko jo is waqt Quba masjid mein maujood the unko message bheja. Unka message Ubay bin Kaab ne read kiya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ne unse kaha ki ye message ko jo hai wo secret hi rakho. Ab Nabi sallallahu alaihi wasallam Madina pahunche, unhone ek emergency meeting bulai aur Muhajir aur Ansar ko baithkar unke sath salam ushara karne lage ki ab hame kya karna chahiye. The Muslims prepared for the imminent danger. The whole of Medina was placed on alert and the men were heavily armed, even during prayer in anticipation of any emergency. A group from among the helpers, which included Sa'ad bin Mu'ad, Usaid bin Hudayr and Sa'ad bin Ubada, volunteered to guard the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and to keep a watchful eye all night long on his residence. Armed groups of the Madinian residents began to police the entryways and roads leading to the city so as not to be taken by surprise. To maintain an eye on the movements of the mushrik, scouts of Muslim began patrolling the routes for any possible enemy raid. Ab मदीने में क्या तैयारी चली, मदीने के अंदर क्या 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 प्रोटेक्शन एंड प्रिकॉशन के स्टेप्स लिए गए. पूरा मदीना जो है वो हाई अलर्ट पे था. हर जगह पर आदमी, आर्म्ड आदमी, यानी वो जो औजार और अपने सारी वेपन्स और सबके साथ लदे हुए आदमी सोल्जर्स, वो जो है प्रोटेक्शन करने लगे. हत्ता के सलाह के दौरान भी प्रोटेक्शन मौजूद थी. और कुछ एक ग्रुप ऑफ अंसार जो थे, जिसके अंदर साद बिन मुआद, उसैद बिन हुदैर और साद बिन उबैदा थे, ये तीन मखसूस लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए थे और वो पूरी पूरी रात, पूरा पूरा दिन, हर वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर्सनल सिक्योरिटी गार्ड की तरह मौजूद थे. आर्म्ड ग्रुप्स जो थे, जितने लदे हुए सोल्जर्स थे, वो हर एंट्री और एग्जिट पे मदीना की तैनात थे. हर जगह पे प्रोटेक्शन, हर जगह पे सिक्योरिटी पूरी टाइट थी, ताकि कहीं से भी कोई भी अचानक हमला हो उसके लिए वो प्रिपेयर थे. और मुशरिक की हर एक चाल या हर एक मूवमेंट के ऊपर नजर रखने के लिए एक और एक टुकड़ी, एक और एक बटालियन स्काउट तैयार किया गया था, जो कि इनकी मूवमेंट के ऊपर नजर रखे हुए थे और मदीना में वो इंफॉर्मेशन पहुंचा रहे थे. द मक्कन आर्मी अप्रोच टू मदीना. द मक्कन आर्मी कंटिन्यूड इट्स मार्च अलोंग द यूजुअल वेस्टर्न रूट. ऑन रीचिंग अल अबवा, द वाइफ ऑफ अबू सुफियान, हिंद बिन उतबा सजेस्टेड द डिगिंग अप of the grave of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. However, the leaders of the army refused for fear of the consequent results. The army then followed Wadi ul-Aqiq and turned right to camp at a place called Ainain near the mountain of Uhud. That was on a Friday, the 6th of Shawwal in 3rd after Hijri. अब जब मक्कन आर्मी मदीने की तरफ जा रही है, वो चल पड़ी है, ठीक है, वो वेस्टर्न वाले रास्ते से आ रही है. अब अल अबवा में जब उन्होंने पहुंचे, अल अबवा वो जगह है जहां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा फौत हुई थी और उनकी कब्र मौजूद है. तो जब ये अल अबवा में पहुंचे तो अबू सुफियान की जो वाइफ है, हिंद बिन उतबा, आपको पता होगा हिंद के बारे में, इंशाल्लाह वी विल डिस्कस मोर. तो हिंद बिन उतबा क्या कहती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वालिदा की जो कब्र है उसको खोदा जाए, लेकिन नबी जो लीडर्स थे आर्मी के उन्होंने मना कर दिया. कहते नहीं, इसके बहुत बहुत भयानक कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं. और वो लोग फिर वादी उल अकीक में पहुंचे
और वहां पर वादी उल अकीक से उन्होंने राइट लिया और एक जगह है जिसका नाम है आइनन, ये जबल अल उहद के करीब है, माउंटेन उहद के करीब जो एक जगह है जिसका नाम है आइनन, उधर उन्होंने अपना कैंप लगाया। और ये था फ्राइडे का दिन, 6th of Shawwal, 3rd after Hijri। अब आप देखें ये हिंद बिन उतबा जो है, यानी मैं हमेशा कहती हूँ ना, जो इवल है ना उनकी सोच भी इवल है, उनके प्लान्स भी इवल है, उनकी हरकतें भी इवल है, उनके आइडियाज भी इवल है, अंदर बाहर इवल ही इवल होते हैं। अब आप देखें कितनी गलत और कितनी छेड़खानी वाली बात है ये, कि उधर आके वो कह रही है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वालिदा है उसकी कब्र है उसको खोदो। यानी किस तरीके का इनका दिमाग होता था, किस तरीके की इनकी सोच होती थी, और इस तरीके की सोच वाले लोग सुभान अल्लाह में अल्लाह प्रोटेक्ट आज भी मौजूद हैं, जो अलग अलग तरीके से लोगों को अजियत पहुंचाने की कोशिश करते हैं, जो लोगों को छेड़खानी करने की कोशिश करते हैं, जो लोगों के अंदर फितना फैलाने की कोशिश करते हैं। आप ऐसे लोगों से बहुत आपका रब्ता होगा, आप देखेंगे कि कोई बैठे बिठा है कोई ऐसा फितना छोड़ेगा जिसकी जरूरत नहीं थी, इसको करने की आपको जरूरत नहीं थी, और आपकी ये एक एक्शन की वजह से जो हजार चेन रिएक्शन होंगे उसके बारे में क्या होगा। यानी बहुत सारी चीजें आप देखेंगे कि ऐसे लोग जो हैं वो कंटिन्यूसली जो है इस तरीके से वो करेंगे, छेड़खानी करेंगे, फितना करेंगे, बट इसका असर जो होगा उसके बारे में वो नहीं सोचते कि इसकी कॉन्सिक्वेंसेस क्या होगी। ये तो अल्हम्दुलिल्लाह भला हो वो लीडर्स का जिन्होंने उस वक्त मना किया कि आप ये ना करें, वरना आप देखें और एक फितना बर्पा होता। यानी वी हैव टू थिंक, जब हमारे मुंह से कोई बात निकलती है या हम कोई एक्शन करने जाते हैं या हम कोई कॉन्सिक्वेंसेस या कोई एक नई आइडिया इजाद करने जाते हैं, हमें ये सोचना चाहिए कि इसका नतीजा क्या होगा। सिर्फ बिना थिंकिंग के, बिना सोचे समझे बस ऐसी कुछ बोल दिया, ऐसी कुछ कर दिया, ऐसी कुछ फॉरवर्ड कर दिया, ऐसी अपने आप को सोशल मीडिया पे वायरल कर दिया, बहुत गलत है। यू हैव टू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ योर एक्शन एंड यू हैव टू थिंक ऑफ द कॉन्सिक्वेंसेस। सिर्फ बैठे बैठे अपने अंदर जो वसवस हो रहा है उसको आगे एक्सप्रेस करना इज नॉट राइट। आज की तारीख में सोशल मीडिया इज सच अ थिंग कि आप यहाँ पर छींकते हो और पूरी दुनिया में पता चलता है, आप यहाँ पर कुछ हरकत करते हो और पूरी दुनिया में पता चलता है, और फिर उसके बाद दुनिया की जो आपकी उनकी जो आगे सोच होती है, मसलन आपने किसी और चीज से कुछ और सोच के आपने कोई हरकत की हो, उसको लपेट के उसमें मिर्ची मसाला डाल के उसके अंदर अपने मफाद के लिए उस चीज को यूज करके बहुत गलत तरीके से उसको इंटरप्रेट किया जाता है, उसको आगे फॉरवर्ड किया जाता है। इसलिए बहुत बहुत केयरफुल रहें, अपने बच्चों को भी इस चीज की ताकीद करें, बिकॉज अभी आई डोंट नो हाउ मच बट आई विल जस्ट टेल यू, कल दो मैंने वीडियोज अपने फेसबुक के ऊपर शेयर किए हैं और मैं बहुत डिस्टर्ब हो गई थी एक्चुअली वो देखकर, क्योंकि आई नो वी आर टॉकिंग ऑफ सब्जेक्ट बट अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव कंप्लीटेड अवर टाइम एंड अवर करिकुलम फॉर टुडे। ये जो दो वीडियोस थे, एक अमेरिकन, नॉट एग्जैक्टली अमेरिकन बट एक नॉन मुस्लिम औरत है, अमेंडा नाम है उनका, उन्होंने एक अवेयरनेस कैंपेन शुरू किया है। अब वो अवेयरनेस कैंपेन किस चीज का शुरू किया है, उनकी एक छोटी बेटी है, माशाल्लाह बहुत बारकलफिक, बहुत खूबसूरत लड़की उनकी बेटी है, इन्फेंट है, छोटी इन्फेंट है, उसकी फोटोज उन्होंने सोशल मीडिया पे शेयर करी। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत प्यारी खूबसूरत बच्ची है, और वो फोटो को सडनली उसने एक बार उसके पास मैसेज आया एंड उसने चेक किया कि एक पोर्नोग्राफी, इन्फेंट पोर्नोग्राफी का एक बाकायदा ग्रुप है, ओके, उसके अंदर उसकी बेटी की फोटो को थोड़ा सा फोटोशॉप करके, यानी उसको मेकअप शेकअप लगाकर उन लोगों ने उधर रिलीज किए, उसके 3 फोटोग्राफ उन लोगों ने उधर रिलीज किए, और उस 3 फोटोग्राफ के ऊपर ये जितने भी ये जो गलीज लोग हैं जो बच्चों को भी नहीं बख्शते हैं, ओके, अपनी अपनी सेक्सुअल भूख मिटाने के लिए वो बच्चों को भी नहीं बख्शते हैं, तो वो फोटो को वो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। यानी अल्लाह अकबर, वो देखकर उसकी माँ की कैफियत देखकर और वो बच्ची का फोटो देखकर दिल दहला देने वाला किस्सा था ये। मैंने वो फेसबुक पे दोनों किस्से डाले हैं, दो इंसिडेंट्स हैं, मैं आपको एक का बता रही हूँ अभी। तो वो अमेंडा की जो उसने जो एक्सप्लेनेशन लिखा है कि पेरेंट्स क्या क्या करें और क्या क्या ना करें, अब हम जो है खुशी से अच्छी नियति से कुछ काम करते हैं, अपने लव्ड वंस के साथ शेयर करने के लिए हम फोटो पोस्ट करते हैं, अपने वॉल पे डालते हैं, हम अपने फॉरवर्ड करते हैं, लेकिन आप अपना अकाउंट प्राइवेट रखें, आप उसकी सेटिंग में जाएं प्राइवेसी में और आप उसको प्राइवेट रखें। पहले तो डालें ना, जितना हो सके फोटोज अपने और अपने बच्चों की शेयर ना करें, अगर आप करते हो फॉर सम रीजन, ओके, उसको प्राइवेट रखें। दूसरा ये कि आप जो है ना, उसने खुद लिखा है अमेंडा ने कि आप अपने बच्चों को कवर करके रखें, यानी कपड़ों के लिहाज से, जैसे हम सोचते हैं ना कि बच्चे हैं, चलता है, गर्मी है, ये सब आप छोड़ दें,
कवर योर किड्स बचपन से, यानी मुझे खुशी ये हुई कि सुभान अल्लाह जो हम लोगों को ऑलरेडी एज अ मुस्लिम्स हमारी गाइडलाइन है, जो हमारे दीन का हिस्सा है, जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें गाइड किया है, हमारा कुरान हमको गाइड कर रहा है, वही चीज हमारे फायदे के लिए, और आज नॉन मुस्लिम्स भी उसको बिलीव कर रहे हैं। वो बाकायदा अपने आर्टिकल में कहती हैं कि अपने बच्चों को कवर्ड रखें, आप बाहर भी जाते हैं तो कवर रखें, आप उनकी फोटो भी क्लिक करते हैं तो उनको कवर रखें, उनकी न्यूड पिक्चर्स बिल्कुल ना लें। सुभान अल्लाह, दिस इज अ पार्ट ऑफ अवर रिलीजन, दे आर रियलाइजिंग इट। ओके, अब उसके बाद क्या है कि वो जो है वो वेबसाइट्स पे घूम रही हैं, अब आप उसको रिट्राइव नहीं कर सकते, आप उसको निकाल नहीं सकते, आप उसको क्या कहते हैं, यू कैन नॉट क्लेम देम, यू कैन नॉट सू देम, यू कैन नॉट डू एनीथिंग टू देम। इस तरीके के जो गंदे लोग हैं, इनका एक पूरा सेटअप होता है, ये पूरा एक इंटरनेशनल बिजनेस है, वो पैसे कमा रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, लेकिन कौन बना इसका, जो इनके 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 झांसे में फंसने वाले कौन बने, इस टाइप के इनोसेंट लोग। तो प्लीज प्लीज आप अपने अपने बच्चों को इस चीज की ताकीद करें कि बेटा जी फोटोज नहीं क्लिक करनी है, क्लिक करनी है तो उसको पब्लिश नहीं करना है, और पब्लिश अगर किए तो सेटिंग्स में प्राइवेसी अपनी मेंटेन करें और बहुत केयरफुल रहें। दूसरा किस्सा मैं आपको जो बताना चाह रही थी कि ब्रैट्स एक डॉल की इंटरनेशनल ब्रांड है, उन लोगों ने अपनी एक नई डॉल्स रिलीज की है, और वो दो यानी उन्होंने एक लेस्बियन बना के रिलीज की है। अब वो दो डॉल्स को उन लोगों ने इस तरीके से रिलीज किए कि उनके कपड़े, उनके एक्सप्रेशंस, उनकी ड्रेसिंग आप देखेंगे तो आपको बहुत अजीब लगेगा, उनके मेकअप, यानी वो बाकायदा उसने जिस तरीके के कपड़े पहने हैं उसके अंडरगार्मेंट्स रिवील हो रहे हैं, और फिर वो एक आंख से विंक कर रही है, और उसके गाल पे लिपस्टिक का मार्क है। सो दे आर प्रमोटिंग होमोसेक्सुअलिटी थ्रू द रिलीज ऑफ दिस डॉल्स, यानी वो ये बताना चाह रहे हैं हमारे जनरेशन, जो आगे की बच्चों की जो जनरेशन है, कि होमोसेक्सुअलिटी इज परमिसेबल, होमोसेक्सुअलिटी इज कॉमन, होमोसेक्सुअलिटी हमारे अंदर होती है और ये एक नॉर्मल और नेचुरल चीज है और हमारे फितरा का पार्ट है, नौज़बिल्ला। तो ये सारी चीजों को वो बहुत बाखूबी से प्रमोट कर रहे हैं। तो ऑफ कोर्स एज अ मुस्लिम पेरेंट हमें इस तरीके की डॉल्स डेफिनेटली नहीं लेनी चाहिए, और हमें हमारे बच्चों को इस तरीके से आगाह करना है, बिकॉज इन्होंने कार्टून्स में भी शुरू कर दिया है होमोसेक्सुअलिटी, किताबों में भी मेरे पास चंद दिन पहले आई थी कि स्कूल की बुक्स के अंदर सर्टन करिकुलम जो थे इंटरनेशनल, उसके अंदर गे और लेस्बियनिज्म को अप्रूव किया हुआ था, उसी तरीके के किस्से थे। सो वी हैव टू बी सो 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 केयरफुल, बहुत ज्यादा अपनी आंखें जो है खुली रखें और इन सब चीजों के बारे में अपने बच्चों के साथ डिस्कस करें, इसमें कोई ऐब नहीं है। आप बहुत साइंटिफिकली, बहुत प्यार से, बहुत मैच्योर तरीके से अपने बच्चों के साथ धीरे धीरे उनके साथ कम्युनिकेशन ओपन करें, ये ममनू नहीं है, आपने बात करना है उनके साथ। अगर आप में वो सलाहियत नहीं है तो गेट समबडी इन बिटवीन जो आपके बच्चों के साथ उनको एजुकेट करे, अवेयरनेस क्रिएट करे, लेकिन प्लीज प्लीज बहुत केयरफुल रहें। अपने बच्चों को लेकर आप किसी के ऊपर भी भरोसा ना करें, किसी के घर में, नेबर के घर में, रिलेटिव के घर में, फैमिली वाले घर में, किसी पे भी भरोसा ना करें अपने बच्चे के मामले में। हत्ता के वीडियोस आई हैं कि लिफ्ट में कितना टाइम लगता है, चंद सेकंड, चंद मिनट, लिफ्ट में भी बच्चे मोलेस्ट होते हैं। सो प्लीज बी वेरी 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 केयरफुल। अगर आपको कोई भी डाउट है ना, आप प्लीज मुझे पर्सनली मैसेज करें, इंशाल्लाह जितनी हद मेरी होगी आई विल ट्राई टू असिस्ट यू, लेकिन इस तरीके की चीजों के अंदर आप फंसे ना। मैं आपको लास्ट एक बात करके इंशाल्लाह खत्म करती हूँ। वन सेकेंड जवान, आई जस्ट कम बैक टू यू बिकॉज समथिंग इंपॉर्टेंट इज हिटिंग माई हेड राइट नाउ। के बचपने में, फॉर एग्जाम्पल आई टेल यू क्या होता है साइंटिफिकली, अगर बचपने में आपके बच्चे, अनौज़बिल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अज़ीम, मे अल्लाह प्रोटेक्ट ऑल ऑफ़ अस एंड ऑल ऑफ़ आवर चिल्ड्रन, या रब, अगर बचपने में कोई गलत इंसिडेंट आपके बच्चे के साथ हो जाता है ना, तो वो लाइफ टाइम के लिए उसके लिए एक स्कार बन जाता है, साइकोलॉजिकली वो बुरी तरह से डिस्टर्ब हो जाते हैं। दूसरा, उनके अंदर वो जो नेगेटिव सेल्स जनरेट होते हैं ना, उसी की ही तादाद बढ़ने लगती है फिर अंदर, और वो एक सेल अगर उनमें, फॉर एग्जाम्पल अगर होमोसेक्सुअलिटी का अगर सेल उनके अंदर एक्टिवेट हो गया, तो उनको प्लेजर जो है ऑटोमेटिकली उसी चीज से मिलने लगता है। आई होप यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग, कि हमने जो है उनको राइट एक्सपोजर देना है राइट टाइम पर। अगर गलत उनके उनके सामने किसी हादसा की वजह से अगर गलत उनका एक्टिवेशन हो गया, तो दे विल नेवर फील द सेम सेटिस्फेक्शन इन देयर लाइफ अगेन। तो प्लीज इसको थोड़ा केयरफुली लीजिए। जी जुमाना बोले, अनम्यूट योरसेल्फ। JazakAllah all khairan for raising these things. ये जो बोल रही हूँ ना, in the lift, yeah, that's very true. One of my friend's son was being molested when he was 10 years old and in the lift. Yani, wallah, just in lift few seconds, how
मुझे समझ नहीं आती इन लोगों के दिमाग किस तरह से होते हैं, यू नो हाउ यू विल बी शॉक्ड। आप है ना, मैं जो आर्टिकल अभी मैं इंशाल्लाह ग्रुप में शेयर करने की कोशिश करती हूँ, मैंने सोचा था कि मैं शेयर कर देती हूँ, लेकिन फिर मैंने सोचा नहीं, पहले मैं इसका जिक्र करूंगी फिर शेयर करूंगी, बिकॉज ऐसा ना हो कि मैंने ग्रुप में शेयर किया और पता चले मेरे अगेंस्ट में फतवा आ रहे कि मैं क्या शेयर कर रही हूँ। तो इस वजह से मैंने सोचा पहले मैं डिस्कस करूंगी आप लोगों के साथ कि मेरी ये फीलिंग है कि मैं आप लोगों को इस चीज के लिए कुछ अवेयरनेस का इंतजाम करूं, क्योंकि ये मुद्दा इतना इंपॉर्टेंट है। यानी वो आपने जब आप कमेंट्स पढ़ोगे ना, व्हेन यू रीड द कमेंट्स ऑफ दैट लेडी, और वो जो आदमियों के जो कमेंट्स उसमें, उसने एक स्नैपशॉट डाला, सिर्फ एक पिक्चर है उसमें, ठीक है, लेकिन वो आदमियों के कमेंट्स आप पढ़ोगे ना तो आपका दिल खराब हो जाएगा, क्योंकि दे आर कमेंटिंग ऑन द बेबी गर्ल, ऑन द बेबी गर्ल, उसके लिप्स के ऊपर कमेंट कर रहे हैं, उसकी लाइंग पोजिशन, आई मीन अस्तगफिरुल्लाह लाजिम, यू विल बी शॉक्ड कि कोई कैसे इस नजर से देख सकता है छोटे बच्चे को, यानी बड़ों का तो आप हटा दें, छोटे बच्चे को कौन कैसे देख सकता है, तो आपको एहसास होगा कि ये कितना सीरियस मामला है, यानी आप यकीन करेंगे। या तो इस वजह से प्लीज बच्चों को पैंपर्स किसी के सामने ना चेंज करें, किसी के सामने उन्हें नहलाए धुलाए ना, बहुत केयरफुल रहे। मैं आप लोगों को ना साइकी बनने के लिए नहीं कह रही हूँ, देयर आर सम मदर्स हु आर पैरानॉइड, मैं पैरानॉइड बनने के लिए नहीं कह रही हूँ, लेकिन आपने यस रादर देन बिकमिंग द विक्टिम बी अ पैरानॉइड, मैं ये भी कह सकती हूँ आपको कि आप विक्टिम पैरानॉइड बने, नो प्रॉब्लम, लेकिन बस हिफाजत के लिए। नसरीन इज आस्किंग मी व्हाट शुड बी द राइट एज ऑफ व्हेन वी शुड स्टार्ट टॉकिंग अबाउट दिस टॉपिक। मैम आई थिंक आपका बच्चा जब से पैदा हो जाता है ना तब से शुरू कर दे, बिकॉज ट्रस्ट मी पहले हम सोचते थे कि इनको ना बच्चों के साथ जो सेक्स एजुकेशन है वो उनको प्यूबर्टी के टाइम शुरू करनी चाहिए। अब आप मुझे बात बताएं, आज की जो टेक्नोलॉजी चल रही है ना, ठीक है, टेक्नोलॉजी जो चल रही, जिस स्पीड पे चल रही है, आपका जो बच्चा है ना, जो 7-8 साल का बच्चा है, उसको सब पता है, ये मैं गारंटी बताती हूँ आपको, उसको सब कुछ पता है। 7-8 साल के बच्चे को नोज एवरीथिंग। अब मेरा स्टेटमेंट आप जरा केयरफुली सुने, आपके बच्चा छोटा है तभी से आप उसको इम्पोर्टेंस बताने लगे कि बेटा ये कवर होना चाहिए, ये आपका ऑरा है, हम आप बेबी गर्ल हो, आपको पजामा पहनना चाहिए, धीरे धीरे उनको कवरिंग की इम्पोर्टेंस बताते जाएं, ये आपकी हया है, ये आपकी शर्म है, इस्लामिकली धीरे धीरे, उसके बाद साइंटिफिकली धीरे धीरे, उसके बाद सोशली धीरे धीरे, आपको ना स्टेप बाय स्टेप बच्चे के साथ कम्युनिकेट करना है। एक बैठ के ऐसी एक घंटे की क्लास नहीं होती है, ये एक जीने का तरीका है कि बेटा ये तरीका ये है, इस्लाम ये कहता है, साइंस ये कहती है, सोसाइटी ये कहती है, धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप आप बच्चे को आगाह करते जाएंगे। जैसे अभी छोटी बच्ची है वो कहेगी कि मुझे लड़कों के साथ खेलना है, या लड़का है वो कंटिन्यूसली कहेगा मुझे लड़कियों के साथ खेलना है, तो आपकी ये स्टेप आपका रॉन्ग हो गया। क्यों? क्योंकि आपको स्टार्ट से ही अपने बच्चे को गर्ल्स विद गर्ल्स, बॉयज विद बॉयज, एंड यस अगर वो मिक्सिंग होती भी है ना तो आप सामने मौजूद रहें। मैं ये नहीं कहती कि बिल्कुल ममनू बात ना करें, ये ना करें, नहीं, उनको ऑपोजिट जेंडर से भी इंटरेक्ट करना आना चाहिए, उनके अंदर कॉन्फिडेंस आना चाहिए, लेकिन आप उन्हें बताएं कि उनकी लिमिट क्या है, उनकी हद कितनी है। नो फिजिकल कॉन्टैक्ट, नो यूजिंग डर्टी लैंग्वेजेस, नो गोइंग सीक्रेटली इन द रूम, अकेले नहीं बेटा, जो काम करना हमारे सामने करो, जो आपको स्क्रीन देखना है वो स्क्रीन हमारे सामने रखो, पासवर्ड्स की कोई जरूरत नहीं है आपके डिवाइसेस पे, हम जब चाहे तब आकर चेक करेंगे, हम जब चाहे आकर आपको देख सकें। इस तरीके का एक रिलेशनशिप डेवलप करें कि बेटा अगर वो अलग जा रहा है और सीक्रेट में जा रहा है तो देर इज अ प्रॉब्लम, अगर हमारे सामने हो रहा है तो वी आर ओके विद इट। आप उनको इस तरीके से तरबिया करनी है आपने। जी जुमाना, One more thing. Actually, मैंने कहीं सुना था ये dolls and teddy bears and kind of things kids are not allowed to play like in Islam. See, there is a hadith. I'll tell you 2-3 aspects here. Don't get me wrong. The hadith mentions that agar animate objects honge, to phir farishton ki entry nahi hoti hai. To if your kids play with the doll, Hazrat Aisha ki bhi ek aur ek hadith hai. If you play with this kind of animate objects, to aap usko khelne ke baad box mein band karke rakh dein, khula chode na. एंड देन एक स्पिरिचुअल एस्पेक्ट जो मैं दूसरा बताऊं, दूसरा वाला नेगेटिव स्पिरिचुअल एस्पेक्ट्स के मैजिक वगैरह और ये जिन जिन्नात का जो चीजें हैं, ये वुडू डॉल्स और इसके थ्रू दे प्ले अराउंड विद दोस थिंग्स एंड मेनी ऑफ द थिंग्स, जैसे कि आपने देखा होगा एनाबेला, आई एम श्योर यूर अवेयर ऑफ द एनाबेला डॉल्स एंड स्टफ लाइक दैट, बहुत सारा मैजिक एंड विचक्राफ्ट जो है वो डॉल्स के थ्रू वो किया जाता है, उसके थ्रू कम्युनिकेट किया जाता है। इस वजह से डॉल्स एंड एनिमेट ऑब्जेक्ट्स का खेलना हम लोगों के लिए सेफ नहीं है, बिकॉज वी हैव अ हदीथ व्हिच सेज कि फरिश्ते घर में दाखिल नहीं होते, दैट इज गुड इनफ फॉर अस
एंड सेकेंड इज द मैजिक एंड द विचक्राफ्ट दैट हैपेंस थ्रू दिस डॉल्स. तो ये दो रीजन की वजह से जितना हो सके ये टेडी बेयर और ये डॉल शॉल का चक्कर दूरी रखें. मेरा पर्सनल ओपिनियन है एजुकेशनल टॉयज हो, मसलन ब्लॉक्स हो, मसलन डिक्शनरी हो, वर्ड फॉर्मिंग हो, ये सब डोमिनोज हो जो सेफ एंड साउंड है और एजुकेशनल है, उस टाइप के टॉयज हो तो बेटर है. तीसरा ये कि हमें हमारे अभी आप देख रहे हैं ये दो तीन डॉल्स हैं जो रिलीज हुई है, एक ब्रैड्स की रिलीज हुई है और एक रिलीज हुई है, मैं आपको दूसरी का भी नाम बताती हूँ. तो ये इनका हथियार है जिसके थ्रू ये आपके दिमागों में आ रहे हैं. तो हमें जो है इसका चांस नहीं लेना है ना, हमें जो है ये डॉल्स वाला कल्चर जो है जिसमें इन लोगों ने ब्रांड बना बना के अपने बेचने हैं डॉल, एक तो पैसे जाया, उसके बाद बच्चों के अंदर ये जैसे चाहे उनका दिमाग वो है वो करेंगे, मसलन ट्विस्ट करेंगे, जैसे कि वो मिनियंस आए थे वो भी बिल्कुल खतरनाक किस्म का था. तो ये सारी जो चीजें हैं ना, ये हम लोगों को उनकी चीजों के ऊपर जाना ही नहीं है. देर इज अनदर LOL डॉल्स करके, उसके अंदर भी सेक्सुअल मैसेजेस होता है, अभी ये भी रिलीज हुई है LOL डॉल एंड ब्रैट्स. तो ये इस टाइप की चीजों के पीछे हमको नहीं भागना है. इसलिए मैं कह रही हूँ कि हमारे बच्चे जो कार्टून्स देख रहे हैं, हमारे बच्चे जो कपड़े पहन रहे हैं, इनके मर्चेंडाइज आप ना उसके पीछे ना भागो कि भाई मुझे जो है वो ये डॉल की और ये डिज्नीलैंड की और ये फोटो चाहिए और ये उसका बैग चाहिए और वो टिफिन बॉक्स चाहिए और वो डॉल चाहिए. मेहरबानी करके उससे अपने बच्चों को दूर रखें, क्योंकि दैट इज हाउ दे आर मैनिपुलेटिंग देयर ब्रेन्स. तो एज मच एज पॉसिबल बाय एजुकेशनल टॉयज. अभी तो सुभान अल्लाह इस्लामिक टॉयज भी मौजूद हैं जो कि उनको इस्लामिक नॉलेज हम इम्पार्ट कर सकते हैं, उस टाइप की चीजें यूज करें. घर में होम क्राफ्ट बनाएं, कुछ ना कुछ तरीका कार करते रहें. हमारा एक और ग्रुप चलता है होम स्कूलिंग का, इंशाल्लाह आई विल शेयर द लिंक इन द ग्रुप, आप उसको ज्वाइन करें. उसमें मदर्स जो है वो अपनी क्रिएटिव चीजें शेयर करती हैं और उसको वो लोग यूज करते हैं, हम डिस्कस करते हैं उधर हम और बेहतर तरीके से कैसे तरबिया कर सकते हैं. तो इंशाल्लाह आई विल शेयर दैट लिंक आल्सो, ट्राई टू जॉइन दैट. लेकिन ये बड़ी बड़ी जिम्मेदारी है, इसमें आपका बहुत ज्यादा वक्त लगेगा, इसमें आपकी बहुत ज्यादा मेहनत लगेगी, लेकिन यकीन जाने दिस इज द ओनली वे टू प्रोटेक्ट योर चिल्ड्रन. सो प्लीज आप इसके बारे में हो सके जितना अपने हस्बैंड से बात करें, अपने घर वालों से बात करें, इस मुद्दे को छोटा या गैर जरूरी ना समझें. मुझे आज ये जरूर बा जरूर डिस्कस करना था, इसलिए मैंने ये छेड़ा टॉपिक. एज आई सेड आई एम ओपन टू एनी डिस्कशन, आई एम ओपन टू एनी ट्रेनिंग, आई एम ओपन टू एनी वर्कशॉप, लेकिन हम इसको छोड़ेंगे नहीं, ये मुद्दे को हम इसके बारे में पूरी तहकीक करेंगे और इसका सोल्यूशन क्या है हमारे लिए इमीडिएटली, हमारी लाइफ को जो इफेक्ट करता है हम ढूंढेंगे. ठीक है ना, डॉल ब्रांड वॉज ब्रैट्स जुमाना, द डॉल ब्रांड वॉज ब्रैट्स, ब्रैट्स एंड LOL सबके लिए लिख BRATZ. मैं उसकी फोटो अभी पोस्ट, एक्चुअली मुझे वही, मैं थोड़ा सा हिचकिचा रही थी ग्रुप में फोटो डालने के लिए, बट सिंस आई हैव डिस्कस्ड विद यू ऑल आई विल पुट इट नाउ इंशाल्लाह. BRATZ है या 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 एंड देन LOL जी. ओके नहीं एक्चुअली रियली यू रेज दिस रियली जज़ाकअल्लाह कैरन, बिकॉज़ यू नो अभी का जो सिचुएशन है वो रियली पेरेंट्स हैव टू बी केयरफुल विद अपब्रिंगिंग you know, for the kids. वो लोग जो थोड़ा सा अटेंशन अपना खुद का टाइम चाहिए होता है ना, बच्चे को थोड़ा सा इग्नोरेंस में डाल देते हैं, you know? बिल्कुल, बिल्कुल, वही ये सब चीजें होती है. जुमाना हमारा जो concept चल रहा है, very necessary. Yeah, you bet. This is really so wrong in this world now. अभी जमाने में, you know, I mean, जो mothers हैं, the young mothers, they really have to be careful. You'll be answerable to Allah for all these things. Absolutely. So we really need to be careful and absolutely for the kids. मैम प्लीज स्टार्ट सम कोर्स फॉर 13-14 इयर्स ऑफ बॉयज. आप यकीन करें मेरा दिल इतना करता है कि मैं ये टीनेज बॉयज के लिए और ये जो थोड़े से एडोलसेंट बॉयज हैं इनके लिए भी कोर्स करूं, बट सुभान अल्लाह मे अल्लाह पुट बरका इन माय टाइम. बहुत कुछ है शेयर करने के लिए, बहुत कुछ है सिखाने के लिए. बस दुआ करें अल्लाह ताला सेहत अच्छी रखे, टाइम में बरकत डाले, इंशाल्लाह ताला करेंगे, जरूर करेंगे. यस्टरडे आई गॉट अ मैसेज फ्रॉम वन ऑफ द सिस्टर्स, शी इज वेरी डियर टू मी सुभान अल्लाह. उनकी एक छोटी बेटी है, उसके बारे में शी वाज आस्किंग मी कि हर नेबर्स उनके पास, उनकी बिल्डिंग में इत्तेफाक से कोई गर्ल्स नहीं है छोटी, तो वो जो नेबर्स हैं उनके दो बॉयज हैं, बहुत माशाल्लाह डिसेंट फैमिली है, कोई मसला नहीं है, लेकिन क्या मैं अपनी बेटी को उनके घर में खेलने के लिए भेजूं या ना भेजूं. मैं कहती हूं किसी पे भरोसा ना करें, अपने आप पर भी भरोसा ना करें, अपने आप पर भी अस्कार कर करके दम किया करें. आपको नहीं पता
कब किस वक्त कौन सा शैतान कौन सा फितना सामने आपके खड़े हो जाएगा। आप सोच रहे हैं आपको फ्री टाइम चाहिए तो वो बच्ची को उधर डाल दिया, वो बच्चे क्या करेंगे? यकीन करें बच्चे बूढ़े, आपको किसी पे भी भरोसा करने की जरूरत नहीं है। आपका बच्चा आपको अल्लाह ताला ने दिया है, आपकी जिम्मेदारी आपकी नजर के सामने होना चाहिए। आपको सोना है, दरवाजा खोल के नींद मारे अपनी आंखें जो है खुली रखें। आपका बच्चा खेल रहा है आपके सामने, जो भी कर रहा है, आप जिधर हो आप उसको अपनी नजर के सामने रखें। बल्कि कई बार मैंने कहा है मदर्स को ये दो आंखें अपनी आंखें ये जो जहां हमारी आंखें मौजूद है वो दो आंखें और दो आंखें पीछे, दो आंखें सर के पीछे, दो आंखें सर के साइड भी खुली रखनी है। हर वक्त खुली रखनी है और रैंडमली जाके चेक करें आपके बच्चे क्या कर रहे हैं। और किसी के साथ ना दें, टीचर दरवाजा बंद नहीं करके पढ़ाएगा, कोई पड़ोसी का बच्चा कोई कहीं पर भी दरवाजा बंद करके नहीं खेलेगा। आपकी नजर के सामने जो करना है करें, आप जिस कमरे में है उस कमरे में करें, आपसे पलट के वो अपनी स्क्रीनों पे ना लगे। यू हैव टू कीप योर आईज ओपन। और किसी के घर में भेजना, किसी का बच्चा अपने घर पे लाना ममनू फॉरबिडन। एक तो हिजाब का मसला होता है, दूसरा ये कि हमें अलाउड नहीं है। अब हमारे घर में हमारे बच्चों की हमेशा गिला शिकवा रहती है कि क्यों कोई हमारे घर में नहीं आ सकता। हम हिजाबी नकाबी है, तुम्हारी बहन है, मैं हूँ, हमारा हिजाब का मसला होता है और हम क्यों नहीं जा सकते? बिल्कुल नहीं जा सकते, वहां पर आपका भी हिजाब का मसला होगा। जब कोई हमारे घर नहीं आ सकता तो हम हमारी बच्ची को कैसे भेज सकते हैं? बेटा हो या बेटी हो, किसी के घर नहीं, ओवरनाइट तो बिल्कुल भी नहीं। You cannot trust anyone. मैं अभी से आपको कह रही हूँ, आपको मेरी बात शायद कड़वी लगेगी, बुरी लगेगी कि मैं किस तरीके के फितना अनौज़बिल्ला फैला रही हूँ, लेकिन आप उस दो सेकंड सोचेंगे तो आपको समझ आएगा कि मैं क्या कह रही हूँ। मामू चाचू अंकल भाई बहन, नो आई ट्रस्ट नो बडी, NOBODY, आई ट्रस्ट नो बडी, एज सिंपल एज दैट। ठीक है, डॉक्टर के पास भी वैक्सीनेशन के लिए जाते तो हम खोलेंगे जो अनकवर करना है पार्ट, डॉक्टर चेक करना है हमारे सामने करेगा, जो भी करना है हमारे सामने, आई एम देयर, मैं हूं मौजूदा, दिस इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी, मैं हूं मसूल। तो प्लीज इस चीज को अपने दिमागों के अंदर परमानेंटली फिट कर दें, वी ट्रस्ट नो वन एक्सेप्ट अल्लाह अज़्ज़ा वजल, एज सिंपल एज दैट। ठीक है, सुभानक अल्लाहुम व बिहमदिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।